यो व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू द अनदर गेम प्ले वीडियो। मैंने 2 वुल्फ टेम किया था। देखो मुझे इस साइड मिला था। आज मैं और मेरा दोस्त यहाँ पर एक फिशिंग एरिया बनाने वाले हैं। चलो पहले हम ब्लॉक लगा देते। चलो ओके, इधर ब्लॉक लगा दिया। अबे भाई तू उड़ना रे यार। 3 पारा था, एक तो मेरे दोस्त ने मार दिया था भाई, बेकार में मार दिया भाई मेरे एक वुल्फ को। आपको लगता है हम पॉकेट एडिशन में खेल रहे थे कि हम लोग माइक से बात नहीं कर रहे थे। हम लोग डिस्कॉर्ड में कॉल में इंस्टाग्राम में कॉल में रह के बात करते हैं। चलो ये अभी गेम से चला गया। मैं वीडियो का कमेंट चेक करा था, मुझे एक भाई ने बोला आप माइक से कैसे बात करते हो। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, हम लोग माइक से बात नहीं करते। हम इंस्टाग्राम में फ़ोन में रह के कॉल में रह के बात बोलते, कॉल के में रह के, समझे। और जिसको भी हमारे साथ खेलना है बता दो, अपने गेमर टैग कमेंट में दे देना, मैं खेल लूँगा। घर का टेंशन मत लो, आपको घर बनाने में हम लोग मदद कर देंगे। हम दोनों हैं, 2 लोग हैं, तो आपका घर बनाने में मेहनत कर देंगे, थोड़ा सा हेल्प कर देंगे। हाँ, और रिसोर्सेस बहुत है मेरे पास। कितना चाहिए, क्या चाहिए, कुछ भी चाहिए हम लोगों को बता देना, हम ग्राइंड करके ले आएंगे। लेकिन हमारे साथ इंस्टाग्राम में कॉल में रहना पड़ेगा भाई, ऐसे नहीं हो सकता, वरना माइक तो नहीं है ना गेम में। सो गाइस, कुछ दिनों के बाद मैं माउस कीबोर्ड खरीदने वाला हूँ। फिर मैं फ़ोन में माउस कीबोर्ड लगा के खेलूँगा, फिर आप गेम प्ले देखना। और एक भाई ने बोला था जावा एडिशन में खेलने के लिए, लेकिन भाई लोग हम थोड़ा सा मिडिल क्लास फैमिली से, जावा एडिशन खरीदने के लिए तो पीसी जावा एडिशन खेलने के लिए पीसी चाहिए ना, तो इसलिए हम जावा एडिशन नहीं खेलते। हम पॉकेट एडिशन ही डाउनलोड करके खेल रहे हैं पैसे से, यही हमारे लिए बड़ा बात है। हमने किसी भी गेम में पैसा नहीं लगाया, ऐसे माइनक्राफ्ट में लगाया है थोड़ा बहुत। अबे यार बारिश आ गया, ज़ॉम्बी लगाएगा अभी। डे सेट कर लेता हूँ, सुबह कर लिया, इधर ये ला लिया बस। दोस्त ऑफलाइन है अभी, करे पे ज़ॉम्बी है। मेरा कुत्ता चल रहा है, पानी दे बस, बुझ गया उसका आँख। चलो इस कुछ दिनों में इतना सपोर्ट दिखाने के लिए थैंक्स गाइस, दिल से थैंक्स बोल रहा हूँ आपको। इस कुछ दिनों में मेरा इतना सब्सक्राइबर हो गया, इतना व्यूज़ आने लगे हैं लॉन्ग वीडियो में। एक लॉन्ग वीडियो में देखो 600 व्यूज़ चला गया। सो इधर लगा देते हैं। इस वाले वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर देंगे हम। नहीं फास्ट नहीं करते, क्योंकि ये छोटा वीडियो है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है। फास्ट करके भी कोई मतलब नहीं बनेगा, छोटा सा वीडियो है। ऊपर मैं फिशिंग करूँगा, नीचे मेरा दोस्त करेगा। चलो उधर हमारा विलेज है, हम लोग इस साइड बना रहे नदी है, क्योंकि उस साइड से तो अब घर बनाना हो गया ना। अभी इस साइड घर वगैरह बनाएंगे हम, उस साइड जगह नहीं है ज़्यादा। HP फार्म उधर है, घर बनाएंगे हम, इधर बनाएंगे हम। मैंने एक नया घर भी बनाया था। चलो, और
मतलब कुछ दिनों तक वीडियो नहीं आया, उसके लिए सॉरी गाइस, क्योंकि मेरा मोबाइल का रिचार्ज ख़त्म हो गया था। चलो ब्लॉक लेके आते हैं, ब्लॉक्स। इधर ट्रीज का कमी नहीं है भाई, क्या ही बोलूँ, पेड़ की कमी नहीं इधर, इतने सारे पेड़ है। सब टाइप के ट्री है। एक एप्पल गिरा है। चलो हमको तो वो वाला पेड़ चाहिए। चलो वाइट वुड। हमारे साथ जिसको भी खेलना है मुझे बता देना। पीसी में तो नहीं खेल पाऊंगा, थोड़े दिन बाद माउस कीबोर्ड में खेलूंगा, फिर हो जाएगा। नया डाउनलोड किया है माइनक्राफ्ट, तो थोड़ा सा तो टाइम लगेगा ना खेल सीखने में। एक आयरन फार्म बनाएंगे इस वाले वीडियो के बाद वाले वीडियो में। आपको लगता है वीडियो बनाने में बहुत इजी होता है? हमको पहले वीडियो को बना के रखना पड़ता है, एडिट करना पड़ता है। एक दिन लग जाता है एक एडिट करने में, वॉइस ओवर देने में। एकदम ठीक जगह पर वॉइस ओवर देना पड़ता है। हम मिला के वॉइस ओवर देना पड़ता है। वीडियो को एकदम सही जगह पर फास्ट करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है फिर थंबनेल बनाने में बहुत टाइम लग जाता है। आयरन आर्मर डेड हो गया यार। कोई बात है, आयरन फार्म बनाएंगे तब तो आयरन का कमी नहीं होगा। फुल्ली आयरन आर्मर बना लेंगे। उसके बाद मेरे पास ऐसे भी गोल्ड आर्मर है अपने सीक्रेट चेस्ट में, उधर से पहन लूँगा गोल्ड आर्मर को। आयरन का आर्मर की कमी नहीं है मेरे पास भी, हो जाएगा। मतलब थोड़े दिन में कमी रहने वाला है आयरन आर्मर का। सो इधर से ब्लॉक लगाएंगे, इधर से और एक बंदे ने कमेंट किया मैं तुमसे अच्छा खेलता हूँ। तुम खेलते होगे, ओल्ड प्लेयर हो गए माइनक्राफ्ट में। मैं तो न्यू प्लेयर हूँ ना, इसलिए मुझे टाइम लगता है, सीखने में टाइम लगेगा ना। प्लीज़ भाई लोगों ऐसा कमेंट मत करो यार, दिल टूट जाता है, वीडियो बनाने का मन नहीं करता। फिर मैं एक बच्चा होकर इतना मेहनत कर रहा हूँ यूट्यूब में, और आप लोग क्या है बार पे मतलब दिल तोड़ देते हो आप। मेहनत करने का मन नहीं करता फिर यूट्यूब में। कितना मेहनत से मैं एक वीडियो बनाता हूँ, टाइम लगता है एडिट करने में। सिर्फ मेरा एक फ्रेंड है, वो मुझे थोड़ा सा हेल्प करता है वीडियो बनाने में, और आप लोग तो दिल तोड़ देते हो ना, अभी वीडियो बनाने का मन नहीं करता है। मेरे दोस्त को भी एडिट ठीक से नहीं आता, मुझे भी नहीं आता, फिर भी मैं मेहनत करके एडिट करता हूँ, वॉइस ओवर देता हूँ। क्या कर रहे थे ये? आपको अगर किसी बात के लिए खराब लगा, मतलब दिल पे, मतलब क्या बोलते हो, क्या मतलब खराब लगा है किसी भी जगह पर, तो मुझे बता देना, मैं उसके लिए सॉरी बोल रहा हूँ। पहले ब्लॉग लगाते, फिर मतलब मेरे दोस्त ये मतलब क्या लगा देखिए। अबे भाई मैं ब्लॉग लगा रहा हूँ तो स्टेयर्स लगा देना। हाँ मैं इधर से स्टेयर्स काट लेता हूँ, मैं इधर ब्लॉग लगाऊंगा, फिर मेरे 2 स्टेयर लगाए पहले देख लेते एक बार हो जाएगा स्टेयर से। नहीं होगा यार, ब्लॉग लगाएंगे इसके बाद नहीं होगा, फिर भी नहीं होगा। किसी जगह पर आपको अगर खराब लगा है, मतलब खराब दिल में लगा है बात, तो उसके लिए सॉरी। हाँ और ऐसा कमेंट प्लीज़ मत करना यार, बहुत अच्छा नहीं लगता यार। वीडियो बनाने का वीडियो में इतना मेहनत करते, फिर मेहनत करने का मन ही नहीं करता ऐसे कमेंट देख के। और कुछ लोग अच्छा कमेंट कर रहे हैं, उनके लिए थैंक्स। घर अच्छा क्या बना रहे हो,
मुझे उतना अच्छा खेलना नहीं आता, फिर भी मैं ट्राई कर रहा हूँ गेम को। जब सीख जाऊँगा तब होगा ना। अभी आयरन फार्म बनाएंगे इस वाले वीडियो के बाद। एक एक्सपी फार्म बनाया अकेले ने मिल के बनाया, अकेले ने, किसी ने हेल्प नहीं किया। यूट्यूब में ट्यूटोरियल देख देख के बनाया है हमने, फिर भी मुझे अच्छा लगा। एक्सपी फार्म एकदम अच्छा काम कर रहा है। फिर भी स्टाइल लगा दे बस। अच्छा, ऊपर नहीं लगना चाहिए, इससे ऐसे उठ जाएंगे। और पेड़ का ब्लॉक्स वगैरह लगाना पड़ेगा। आपको लगा रहा है हम इतना बेकार बना रहे, क्योंकि हम दोनों को खेलना नहीं आता है। मैं न्यू प्लेयर हूँ, वो भी न्यू प्लेयर है। जब सीख जाएंगे तब अच्छा बनाएंगे। हटना तू यार, मार उसको, मार जाता हूँ, मार। हम मर गया वो। मेरा वुल्फ इस वाले वीडियो में लगता है मेरा वुल्फ मर जाएगा यार, क्योंकि मैं खेला था तब मेरा वुल्फ को मर दिया था ज़ॉम्बी लोगों ने। अच्छा नहीं लगा। क्या वापस से मर गया यार, इतना बार मारेगा रे ये। चलो बन गया गाइस हमारा फिशिंग एरिया। और मैं आज से अपने वीडियो में मतलब बैकग्राउंड म्यूजिक लगाना छोड़ रहा हूँ। फिशिंग करके देख लेंगे। इधर क्या है, ब्लॉक्स वगैरह किसने लगाए। क्रीपर फूटा है क्या इधर। आज के लिए इतने, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।